Hello students, see some questions of differentiation. Question number 11, d by dx tan inverse under root 1 plus x plus under root 1 minus x upon under root 1 plus x minus under root 1 minus x. Okay, so we have to find the differentiation of tan inverse under root 1 plus x plus under root 1 minus x upon under root 1 plus x minus under root 1 minus x. So we have to apply trigonometrical substitution. Now I told you that if there is under root 1 plus x, under root 1 minus x, whole under root 1 plus x upon 1 minus x, whole under root 1 minus x upon 1 plus x, then always put x is equal to cos theta, because 1 plus cos theta is equal to 2 cos square theta by 2, and 1 minus cos theta is equal to 2 sin square theta by 2. प्लस हो या माइनस हो, उन दोनों का वैल्यू होता है. ठीक है, तो हमेशा हमारे पास 1 तो रहेगा लेकिन cos theta नहीं रहेगा, तो हमें क्या करना पड़ेगा, trigonometrical substitution. ओके, सो अंडर रूट 1 प्लस x, अंडर रूट 1 माइनस x, अंडर रूट 1 प्लस x, अंडर रूट 1 माइनस x. सो पुट x इज इक्वल टू cos theta. क्लियर. नाउ वी पुट x इज इक्वल टू cos theta. See, solution. So first of all, simplify. T by dx tan inverse, or we can write only tan inverse, and at last we differentiate. Tan inverse whole and under root 1 plus x plus under root 1 minus x, under root 1 plus x minus under root 1 minus x. This is the question where to differentiate. So first of all, we have to simplify this inverse trigonometric function. So put x is equal to cos theta. X is equal to cos theta. So we have tan inverse under root 1 plus cos theta plus under root 1 minus cos theta upon under root 1 plus cos theta minus under root 1 minus cos theta. Okay, 1 plus cos theta is equal to, yes we know, under root 1 plus cos theta is equal to 2 cos square theta by 2, 1 minus cos theta is equal to 2 sin square theta by 2 upon under root, again 1 plus cos theta is equal to 2 cos square theta by 2, and 1 minus cos theta is equal to 2 sin square theta by 2. Clear? Now, see, root 2, root 2, root 2, root 2, and square under root cancel. So we have tan inverse in bracket root 2 cos theta by 2, root 2 cos theta by 2 plus root 2 sin theta by 2 upon root 2 cos theta by 2 minus root 2 sin theta by 2. Clear? Taking root 2 as common and cancel. So take root 2 as common, inside cos theta by 2 plus sin theta by 2, root 2 as common, cos theta by 2 minus sin theta by 2. Clear? Root 2 cancel. Now we have tan inverse cos theta by 2 plus sin theta by 2 upon cos theta by 2 minus sin theta by 2. Yes,
Now see outside. In outside there is tan inverse. Its trigonometric function is tan theta. See again. Outside tan inverse. Inside the terms which are related to sine theta and sine theta by 2 and cos theta by 2. Okay. They are in sine cos and outside inverse trigonometric function of tan. Okay. That means tan inverse. So outside, see, outside tan inverse and its trigonometric function is tan. And we know that tan theta is equal to sin theta upon cos theta. Tan theta is equal to sin theta upon cos theta. That means we have to take cos theta by 2 as common from numerator and denominator. Clear? Why? Because cos theta should be in denominator of sin theta. Clear? And sin theta upon cos theta is equal to tan theta. तो tan theta का वैल्यू क्या होता है? Sin theta upon cos theta. अब यहाँ पे बाहर है tan inverse, इसलिए हम क्या लाने की कोशिश करेंगे? Tan theta लाने की कोशिश करेंगे. अगर यहाँ cot inverse रहता तो हम क्या करते? Cot theta लाने की कोशिश करते. अब cot theta क्या होता है? Cos theta upon sin theta होता है. तब हम क्या कॉमन लेते? Sin theta. ओके? ताकि वो किस फॉर्म में आ जाए? डिनोमिनेटर के फॉर्म में. किसके? कॉस थीटा के. याद रहेगा. तो टेन थीटा इज इक्वल टू क्या होता है? साइन थीटा अपॉन कॉस थीटा. इसलिए हम यहाँ से कॉस थीटा बाई टू कॉमन लेंगे न्यूमरेटर से भी और डिनोमिनेटर से. सो टेन इनवर्स टेकिंग कॉस थीटा बाई टू एज कॉमन. सो इनसाइड वन प्लस साइन थीटा बाई टू. यहाँ से भी हमने कॉस थीटा बाई टू कॉमन लेना है. क्या आ जाएगा? वन यस आएगा. ओके? एंड वन माइनस साइन थीटा बाई टू अपॉन कॉस थीटा बाई टू. ठीक? तो हमने न्यूमरेटर से कॉस थीटा बाई टू कॉमन लिया तो ये आ गया वन प्लस साइन थीटा बाई टू अपॉन कॉस थीटा बाई टू. यहाँ कुछ नहीं है, कोफिशियंट कितना है इसका? वन. यहाँ से भी हमने कॉस थीटा बाई टू कॉमन लिया तो क्या आया? वन माइनस साइन थीटा बाई टू अपॉन कॉस थीटा बाई टू. कैंसल. नाउ वी हैव tan inverse 1 plus sin upon cos 10 tan theta by 2 upon 1 minus tan theta by 2. Clear? Now see, inside the terms are related to tan, outside tan inverse. So I told you that. क्या बताया था मैंने आपको? कि जब भी denominator में वन आए तो आपको कंपैरिजन किस फॉर्मूले से करना है? टेन इनवर्स एक्स प्लस टेन इनवर्स वाई या टेन इनवर्स एक्स माइनस टेन इनवर्स वाई के फॉर्मूले से. क्लियर? तो आप यहाँ पे देखिए, यहाँ वन है, यहाँ पे भी तो वन दिख रहा है. तो बेटा ये वन दिखा और बाहर टेन इनवर्स है तो डेफिनेटली वो फॉर्मूला वहाँ पर लगना चाहिए. ओके? सो दिस इज एक्स एंड दिस होल इज वाई. तो एक्स क्या है? वन है और टेन थीटा बाई टू को क्या लेना आप? वाई. सो फॉर्मूला क्या हो गया बेटा? टेन इनवर्स एक्स प्लस वाई अपॉन वन माइनस एक्स. एक्स का वैल्यू कितना है रे? वन. और वाई का वैल्यू क्या है? टेन थीटा बाई टू. तो ये फॉर्मूला हो गया. सो टेन इनवर्स एक्स प्लस वाई अपॉन वन माइनस एक्स वाई. सो दिस इज द फॉर्मूला ऑफ टेन इनवर्स एक्स प्लस tan inverse y. So tan inverse x, x means 1, this is x and this is y, plus tan inverse tan theta by 2. Now apply self adjusting property. So tan inverse tan theta by 2. Now tan inverse 1 is equal to pi by 4 and self adjusting property means theta by 2. Okay? Now we have to differentiate. First of all simplify and then differentiate. That means we have to put the value of theta. Now where is theta? Yes. X is equal to cos theta. Then theta is equal to cos inverse x. So pi by 4 plus 1 by 2 cos inverse x. Clear?
So the question is related to inverse trigonometric function. So first we simplify that question. Now we differentiate. So differentiation with respect to x. So differentiation of pi by 4 plus 1 by 2, differentiation of cos inverse x. Now differentiation of pi by 4 is 0, 1 by 2, and differentiation of cos inverse x is minus 1 upon under root 1 minus x square. So our differentiation is minus 1 by 2 under root 1 minus x square. Clear? See, अंडर रूट के अंदर 1 प्लस एक्स 1 माइनस एक्स दिया है, इसका क्या मतलब है? आपको x इज इक्वल टू कॉस थीटा ही रखना है, क्योंकि कॉस थीटा 1 प्लस कॉस थीटा होता है 2 कॉस स्क्वायर थीटा बाई 2, और 1 माइनस कॉस थीटा होता है 2 साइन स्क्वायर थीटा बाई 2. रख दिया यहाँ पे, रखने के बाद फॉर्मूला लगाया, फिर यहाँ से रूट टू क्या निकल गया, रूट टू कॉस थीटा बाई 2, रूट टू साइन थीटा बाई 2, रूट टू कॉस थीटा बाई 2, रूट टू साइन थीटा बाई 2. फिर रूट टू क्या ले लिया हमने, सबसे कॉमन न्यूमरेटर से और डिनोमिनेटर से. अब टर्म्स क्या आ गए बेटा, कॉस और साइन, लेकिन बाहर क्या है, टेन इनवर्स. अब बाहर टेन इनवर्स है, अंदर क्या है, साइन कॉस. क्या आप टेन इनवर्स, इसका ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन क्या होता है, टेन थीटा. क्या आप इस साइन कॉस को टेन थीटा में कन्वर्ट कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि टेन थीटा इज इक्वल टू क्या होता है, साइन थीटा अपॉन कॉस थीटा. तो हमने न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर से कॉस थीटा बाई टू क्या लेना है, कॉमन. तो क्या आ जाएगा, यहाँ कुछ है नहीं, मतलब यहाँ कितना आ जाएगा, 1, और यहाँ पे भी क्या आएगा, 1. तो 1 प्लस साइन थीटा बाई 2 अपॉन कॉस थीटा बाई 2, 1 माइनस साइन थीटा बाई 2 अपॉन कॉस थीटा बाई 2. अब साइन अपॉन कॉस क्या होता है, 10, ये हो गया. अब फिर मैंने आपको बताया था कि जब भी बाहर टेन इनवर्स हो और अपॉन में अगर कहीं 1 दिख रहा है, तो आपको उन दो फार्मूले से कंपेयर करना है, टेन इनवर्स एक्स प्लस टेन इनवर्स वाई के फार्मूले से, या टेन इनवर्स एक्स माइनस टेन इनवर्स वाई के फार्मूले से. तो यहाँ पे अपॉन 1 दिखा तो तुरंत आपके दिमाग में आना चाहिए कि नहीं, यहाँ 1 है और यहाँ टेन इनवर्स है, दैट मीन्स हमें कंपेरिजन उन दो फार्मूले से ही करना है. तो कौन सा फार्मूला लगेगा बेटा, टेन इनवर्स एक्स प्लस टेन इनवर्स वाई. ये पूरा वाई है और ये वन क्या है, एक्स. कंपेरिजन करेंगे तो क्या आएगा, टेन इनवर्स एक्स प्लस वाई अपॉन वन माइनस एक्स वाई. ये हो गया टेन इनवर्स एक्स प्लस टेन इनवर्स वाई. इसमें लग गया सेल्फ एडजस्टिंग प्रॉपर्टी, और टेन इनवर्स वन को हम क्या लिख सकते हैं, पाई बाई 4. और फिर इसके बाद थीटा का वैल्यू हमने यहाँ से रखा, एक्स इज इक्वल टू कॉस थीटा, तो थीटा इज इक्वल टू क्या बन जाएगा, कॉस इनवर्स एक्स. और फिर हमने इसका कॉस इनवर्स एक्स का डिफ्रेंशिएशन करना. तो ये इस टाइप से क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है. ओके, नाउ सी नेक्स्ट क्वेश्चन. तो याद क्या रखना है आपको, अंडर रूट आया और अंडर रूट के अंदर अगर 1 प्लस एक्स 1 माइनस एक्स है, मतलब आपको x की वैल्यू केवल cos थीटा रखना है, क्योंकि 1 प्लस cos थीटा होता है 2 cos स्क्वायर थीटा बाई 2, और 1 माइनस cos थीटा 2 साइन स्क्वायर थीटा बाई 2, ताकि वो एक टर्म में कन्वर्ट हो जाए. अभी 1 प्लस cos थीटा मतलब दो टर्म्स हैं, 1 और cos थीटा. उसको एक टर्म में या सिंगल टर्म में कन्वर्ट करना हो तो आपको 1 प्लस cos थीटा और 1 माइनस cos थीटा का फार्मूला मालूम है, उससे हम उसको कन्वर्ट कर सकते हैं. नाउ सी नेक्स्ट क्वेश्चन. डी बाय डी एक्स साइन इनवर्स अंडर रूट 1 प्लस एक्स माइनस अंडर रूट 1 माइनस एक्स अपॉन 2. सो डी बाय डी एक्स साइन इनवर्स अंडर रूट 1 प्लस एक्स माइनस अंडर रूट 1 माइनस एक्स अपॉन 2. अगेन सी, देयर इज अंडर रूट 1 प्लस एक्स, अंडर रूट 1 माइनस एक्स मीन्स एक्स इज इक्वल टू कॉस थीटा. सो पुट फर्स्ट ऑफ ऑल राइट इन दिस वे. नाउ साइन इनवर्स अंडर रूट 1 प्लस एक्स माइनस अंडर रूट 1 माइनस एक्स अपॉन 2. फर्स्ट ऑफ ऑल सिंप्लीफाई एंड एट लास्ट वी डिफरेंशिएट. क्लियर? So put x is equal to cos theta. So sin inverse under root 1 plus cos theta
माइनस अंडरवुड वन माइनस कॉस थीटा अपॉन टू. क्लियर? नाउ वन प्लस कॉस थीटा, यस वन प्लस कॉस थीटा इज इक्वल टू टू कॉस स्क्वायर थीटा बाय टू, माइनस वन माइनस कॉस थीटा टू साइन स्क्वायर थीटा बाय टू अपॉन टू. क्लियर? नाउ दिस इज रूट टू, दिस इज रूट टू, स्क्वायर अंडर वुड कैंसल. सो वी हैव साइन इनवर्स रूट टू कॉस थीटा बाय टू माइनस रूट टू साइन थीटा बाय टू अपॉन टू. नाउ दिस इज रूट टू एंड दिस इज टू. क्लियर? सो सेपरेट दैम. सो इन नेक्स्ट स्टेप साइन इनवर्स रूट टू अपॉन टू कॉस थीटा बाय टू, रूट टू अपॉन टू साइन थीटा बाय टू, रूट टू अपॉन टू वन बाय रूट टू. सो साइन इनवर्स वन बाय रूट टू कॉस थीटा बाय टू माइनस वन बाय रूट टू साइन थीटा बाय टू. क्लियर? नाउ सी आउटसाइड, आउटसाइड इज साइन इनवर्स. मीन्स इन लास्ट क्वेश्चन आउटसाइड टेन इनवर्स. सो वी कन्वर्ट इनसाइड टर्म्स इन द फॉर्मूला ऑफ टेन. सिमिलरली इन आउटसाइड साइन इनवर्स, दैट मीन्स अवर टारगेट इज टू कन्वर्ट दीज टर्म्स इन द फॉर्मूला ऑफ साइन. ओके, नाउ इन बिटवीन देर इज नेगेटिव साइन. Means we have to compare either sin a plus b formula or sin a minus b. Since the sin is negative, that means sin a minus b. Now sin a minus b is equal to sin a cos b minus cos a sin b. So this is the formula of sin a minus b. Clear? That means this is cos. It means we have to write 1 by root 2 as 1 by root 2. Sin mein kiska value hota hai? 1 by root 2. Sin pi by 4. So sin inverse sin pi by 4 cos theta by 2 minus. Ab ye 1 by root 2 cos mein kiska value hota hai? Cos pi by 4 aur sin theta by 2. Ye clear hua? Ek bar aur dekh lo. हमने इसको सेपरेट किया तो वन बाय रूट टू आया, वन बाय रूट टू आया. अब बाहर क्या है? साइन इनवर्स. तो इसको हम साइन के फॉर्मूले में चेंज करेंगे. अब साइन का फॉर्मूला क्या होता है बेटा? साइन ए कॉस बी माइनस कॉस ए साइन बी इज इक्वल टू साइन ए माइनस बी. और कौन सा होता है दूसरा? साइन ए कॉस बी प्लस कॉस ए साइन बी इज इक्वल टू साइन ए प्लस बी. ठीक है, अब यहाँ पे साइन क्या है बेटा? माइनस. इसलिए हम इसको साइन ए माइनस बी के फॉर्मूले में चेंज करेंगे. अब साइन ए माइनस बी क्या होता है? साइन ए कॉस बी माइनस कॉस ए साइन बी. यहाँ कॉस है ऑलरेडी, इसका मतलब कि इसको हमें किस फॉर्म में लिखना पड़ेगा? साइन के. यहाँ साइन है, इसको हम किस फॉर्म में लिखेंगे? कॉस के फॉर्म में. तो ये हो जाएगा साइन पाई बाई फोर और ये हो जाएगा कॉस पाई बाई फोर. ओके, सो साइन इनवर्स. अब ये किसका फॉर्मूला हो गया? साइन ए कॉस बी माइनस कॉस ए साइन बी. साइन ए माइनस बी. ओके, सो साइन यहाँ रीजन लिख दीजिए आप. साइन ए माइनस बी इज इक्वल टू साइन ए कॉस बी माइनस कॉस ए साइन बी. क्लियर? सेल्फ एडजस्टिंग प्रॉपर्टी. सो वी हैव पाई बाई फोर माइनस थीटा बाई टू. नाउ पुट द वैल्यू ऑफ थीटा. थीटा वेर इज थीटा? x इज इक्वल टू कॉस थीटा. सो थीटा इज इक्वल टू कॉस इनवर्स x. सो पाई बाई फोर माइनस वन बाई टू कॉस इनवर्स x. नाउ डिफरेंशिएट. डिफरेंशिएशन विथ रिस्पेक्ट टू x. सो d बाय डी एक्स पाई बाई फोर माइनस वन बाई टू डी बाय डी एक्स कॉस इनवर्स x. डिफरेंशिएशन ऑफ पाई बाई फोर इज जीरो माइनस वन बाय टू एंड डिफरेंशिएशन ऑफ कॉस इनवर्स एक्स इज माइनस वन अपॉन अंडररूट वन माइनस एक्स स्क्वायर. माइनस वन अपॉन अंडररूट वन माइनस एक्स स्क्वायर. नाउ दिस माइनस एंड दिस माइनस प्लस.
So our differentiation is 1 upon 2 under root 1 minus x square. Clear? अब यदि यहाँ पे cos inverse रहता तो हम इसको cos के फॉर्मूले में चेंज करते. अब cos के फॉर्मूले कौन से फॉर्मूले में माइनस होता है? cos a plus b के फॉर्मूले में. cos a plus b क्या होता है? cos a cos b minus sin a sin b. ठीक है. तो अगर यहाँ पे cos इनवर्स रहता तो हमें इस फॉर्मूले का यूज़ करना पड़ेगा. तब यहाँ पे क्या आ जाएगा? प्लस आ जाएगा. यहाँ पे भी क्या आ जाएगा? प्लस. यहाँ पे भी क्या आ जाएगा बेटा? प्लस. ठीक है. और उसके बाद फिर हम इसका क्या करेंगे? डिफरेंशिएशन. तो क्या आ जाएगा यहाँ पे? माइनस आ जाएगा. क्लियर. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13. तो सबसे पहले जो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है उनको सॉल्व करना है, सिंप्लीफाई, सॉल्व नहीं सिंप्लीफाई, और उसके बाद उसका डिफरेंशिएशन करना है और इंटीग्रेशन के समय इंटीग्रेशन करना है. ठीक. नाउ सी नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13. डी बाय डी एक्स टेन इनवर्स अंडर रूट वन प्लस एक्स स्क्वायर माइनस अंडर रूट वन माइनस एक्स स्क्वायर अंडर रूट वन प्लस एक्स स्क्वायर प्लस अंडर रूट वन माइनस एक्स स्क्वायर. सो फर्स्ट ऑफ ऑल नाउ टेन इनवर्स अंडर रूट वन प्लस एक्स स्क्वायर अंडर रूट वन माइनस एक्स स्क्वायर अंडर रूट वन प्लस एक्स स्क्वायर प्लस अंडर रूट वन माइनस एक्स स्क्वायर. क्लियर. नाउ इन प्लेस ऑफ एक्स वी हैव एक्स स्क्वायर. सो टेक एक्स स्क्वायर एज कॉस थीटा. सो लेट एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू कॉस थीटा. मतलब आपको एट लास्ट क्या चाहिए? आपके पास वन प्लस कॉस थीटा और वन माइनस कॉस थीटा. अब कॉस थीटा कैसे आएगा? एक्स स्क्वायर की जगह हमने क्या रख दिया? कॉस थीटा. तो अब ये क्या हो जाएगा? टेन इनवर्स अंडर रूट वन प्लस कॉस थीटा अंडर रूट वन माइनस कॉस थीटा अपॉन वन प्लस कॉस थीटा प्लस अंडर रूट वन माइनस कॉस थीटा. क्लियर. अब ये वन प्लस कॉस थीटा क्या होता है? टू कॉस स्क्वायर थीटा बाय टू. ये होता है टू साइन स्क्वायर थीटा बाय टू. टू कॉस स्क्वायर थीटा बाय टू. टू साइन स्क्वायर थीटा बाय टू. नाउ रूट टू रूट टू रूट टू रूट टू एंड स्क्वायर अंडर रूट कैंसल. सो वी हैव टेन इनवर्स रूट टू कॉस थीटा बाय टू माइनस रूट टू साइन थीटा बाय टू अपॉन रूट टू कॉस थीटा बाय टू प्लस रूट टू साइन थीटा बाय टू. नाउ टेकिंग रूट टू एज कॉमन फ्रॉम न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर. सो टेक रूट टू एज कॉमन फ्रॉम न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर. इन साइड कॉस थीटा बाय टू माइनस साइन थीटा बाय टू. अगेन टेक रूट टू एज कॉमन फ्रॉम डिनोमिनेटर. सो इन साइड कॉस थीटा बाय टू प्लस साइन थीटा बाय टू. नाउ रूट टू कैंसल. टेन इनवर्स कॉस थीटा बाय टू माइनस साइन थीटा बाय टू अपॉन कॉस थीटा बाय टू प्लस साइन थीटा बाय टू. क्लियर. नाउ आउटसाइड टेन इनवर्स दैट मीन्स इट शुड बी इन द फॉर्म ऑफ टेन. सो टेकिंग कॉस थीटा बाय टू एज कॉमन बिकॉज टेन थीटा इज इक्वल टू साइन थीटा अपॉन कॉस थीटा. सिमिलरली टेन थीटा बाय टू इज इक्वल टू साइन थीटा बाय टू अपॉन कॉस थीटा बाय टू. सो टेक कॉस थीटा बाय टू एज कॉमन फ्रॉम न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर. ओके डिनोमिनेटर कॉस थीटा बाय टू कॉस थीटा बाय टू कैंसल. नाउ वी हैव टेन इनवर्स वन माइनस टेन थीटा बाय टू अपॉन वन प्लस टेन थीटा बाय टू.
Here, again, there is a 1, an opposite sign, and outside tan inverse. Compare those two formulas, tan inverse x plus tan inverse y, or tan inverse x minus tan inverse y. Since in numerator there is negative sign, that means we have to compare with the formula of tan inverse x minus tan inverse y. Tan inverse x minus tan inverse y is equal to tan inverse x minus y upon 1 plus x. X means 1. Y, tan theta by 2. So this is the formula of tan inverse 1 minus tan inverse tan theta by 2. Now apply self-adjusting property, and we know the value of tan inverse 1 is pi by 4 minus theta by 2. Now put the value of theta. Now we have pi by 4 minus 1 by 2. Now theta. X square is equal to cos theta. Then theta is equal to cos inverse x square. Theta is equal to cos inverse x square. Clear? Now we have to differentiate. So differentiation with respect to x. So d by dx pi by 4 and minus 1 by 2 d by dx cos inverse x square. Right? We know the differentiation of pi by 4, which is 0, but we don't know the differentiation of cos inverse x square. We know the differentiation of cos inverse x, but not cos inverse x square. So we have to convert. For this, let x square is equal to t and differentiation of pi by 4 is 0, minus 1 by 2 d by dx cos inverse t. Now the function is in the form of t, and where to differentiate with respect to x? We can't, because d by dx. So we can differentiate whenever we have d by dt. So 0, leave it, minus 1 by 2 d by dt cos inverse t into dt by dx. So we write d by dx as d by dt cos inverse t into dt by dx. Differentiation of cos inverse t, yes, minus 1 upon under root 1 minus t square into d by dx, put the value of t, x square. Now differentiation of x square is 2x. So minus minus plus 1 by 2 under root 1 minus. Now put the value of t. Where is t? Yes, this is t. T is equal to x square. So x square whole square, t square, x square into 2x. 2 to cancel. So differentiation is x upon under root 1 minus x raised to 4. Clear? So this is the differentiation of tan inverse under root 1 plus x square minus under root 1 minus x square upon under root 1 plus x square plus under root 1 minus x square. Yaad rahega, jab x square rahega, to x square ki jagah kya rakhna aapko? Cos theta. Aur agar yahan pe x rahega, to x ki jagah kya rakhna? Cos theta. Kyun rakhna? Kyunki hum jante hain 1 plus cos theta hota hai 2 cos square theta by 2, aur 1 minus cos theta hota hai 2 sin square theta by 2. Clear? These are the long questions. Inki method, lekin common hai sab question. Theek hai? Okay, thank you.